बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है 2014 आडी जीरो का। इसका कंप्रेशन टेस्ट हम कर रहे हैं। ये 4 सिलेंडर हैं इसके। तो यहाँ सिलेंडर नंबर 2 जो है उसके ऊपर हमें शक है कि कंप्रेशन नहीं है। कंप्रेशन 100 PSI से ऊपर होना चाहिए। अभी हम इसका कंप्रेशन टेस्ट करेंगे। देखिए बस देखिए कंप्रेशन इसका बिल्कुल लो है, बिल्कुल लो। ठीक है, मामूली सा कंप्रेशन है इसके अंदर। तो इस सिलेंडर पर फॉल्ट है। इसका प्रॉब्लम है या तो इसकी हेड गैस्केट लीक हो चुकी है या जो है तो वॉल लीक हो चुके हैं। तो इस तरह का कोई मसला है। अब इसका हेड खुलेगा, उसके बाद मसला सामने आएगा कि क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो ये छोटी सी केस स्टडी आपके साथ शेयर करनी थी, जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। उम्मीद करते हैं कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। कंप्रेशन टेस्ट बहुत ही अहम है इंजन के लिए, और इससे आप बहुत सारी चीज़ों का अंदाज़ा ले सकते हैं। बाहर से आप अंदाज़ा ले सकते हैं कि इंजन के ऊपर क्या मसला चल रहा है। तो ये गाड़ी में मिसफायर था। स्कैन टूल के ऊपर भी मिसफायर दिखा रहा था सिलेंडर नंबर 2 पे। और इसके अलावा गाड़ी चलने में ख़राब थी, एक्सेलरेट नहीं कर रही थी, लो पावर थी। ये प्रॉब्लम्स पेश आ रहे थे। ड्राइवेबिलिटी कंप्लेंट थी। तो इसको हमने डायग्नोस किया है और प्रॉब्लम आपके सामने आ गया। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी जो दोस्त देख रहे हैं। अगर आपको कुछ हेल्प मिली है तो थम्स अप ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का निशान दबा के अपडेट्स हासिल करते रहिए। मेरे चैनल के देखने के लिए शुक्रिया।